अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खाने के दरमियान की दुआ। अगर कोई खाने के शुरू में दुआ पढ़ना भूल जाए और खाने के दरमियान में याद आए तो ये दुआ पढ़े, बिस्मिल्लाहि अव्वलहु व आखिरह, बिस्मिल्लाहि अव्वलहु व आखिरह, बिस्मिल्लाहि अव्वलहु व आखिरह। In the name of Allah, in its beginning and end. In the name of Allah, in its beginning and end. शुरू अल्लाह के नाम से, इसके आखिर में और इसके शुरू में और इसके आखिर में। अल्लाह के नाम से, इसके शुरू में और इसके आखिर में। इन द नेम ऑफ अल्लाह, इन इट्स बिगनिंग एंड एंड। आमीन। अल्लाह हाफिज़।